बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं सब ठीक ठाक होंगे और आपको वेलकम करता हूं अपने चैनल आशिक मेडिसिन इन्फो में। व्यूअर्स, आज की हमारी इन्फॉर्मेशन पल्मोनॉल सिरप के बारे में होगी। आज की इस वीडियो में हम पल्मोनॉल सिरप की कंपोजिशन, यूजेस, बेनिफिट्स, इसकी डोजेज और इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। बेसिकली पल्मोनॉल सिरप एक एंटीहिस्टामिनिक मेडिकेशन है जो खांसी को ट्रीट करने के लिए यूज़ करवाया जाता है, जिसकी कंपोजिशन में क्लोरफेनरामिन मिलिएट, टार्पिन हाइड्रेट, पोटाशियम बाइकार्बोनेट, अमोनियम क्लोराइड, मेंथोल और अमाइनोफाइलिन वगैरह शामिल किए गए हैं। पल्मोनॉल सिरप की अगर कंपनी की बात करें तो ये CCL फार्मा की ब्रांड है, जो कि एक अच्छी फार्मा है। और अगर इसकी प्राइस की बात करें तो ये 125 रुपीज़ में पाकिस्तानी मार्केट में अवेलेबल है। और अगर इसकी पैकिंग की बात की जाए तो ये 120 ml की पैकिंग में मार्केट में दस्तयाब है। पल्मोनॉल सिरप की अगर यूजेस या इसके बेनिफिट्स की बात की जाए तो इसका इस्तेमाल बलगमी खांसी और सीने की जकड़न के लिए बहुत मुफीद है। पल्मोनॉल सिरप का इस्तेमाल दमा वाली खांसी और सांस की तंगी को दूर करने के लिए भी बहुत इफ़ेक्टिव है। नज़ला ज़ुकाम, गले में खराश, छींकी आना और नाक से पानी वगैरह बहने के लिए भी बहुत मुफीद है। इसके अलावा पल्मोनॉल सिरप का इस्तेमाल खुश्क खांसी और अचानक और बार बार आने वाली खांसी के लिए भी बहुत इफ़ेक्टिव है। पल्मोनॉल सिरप की अगर डोजेज की बात करें तो बड़ों के लिए अमूमी खुराक 1 चाय का चम्मच से 2 चाय के चम्मच दिन में 3 मरतबा, और बच्चों के लिए आधा चाय का चम्मच से 1 चाय का चम्मच बराबर मिकदार में नीम गर्म पानी मिलाकर 3 टाइम रोज़ाना या अपने डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। पल्मोनॉल सिरप की अगर साइड इफ़ेक्ट्स की बात की जाए तो कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स में जो किसी किसी में हो सकते हैं, उनमें सर दर्द हो सकता है, गनुदगी हो सकती है, उल्टी मतली हो सकती है और इसके अलावा चक्कर वगैरह आ सकते हैं। तो व्यूअर्स, ये थी तमाम इन्फॉर्मेशन जो पल्मोनॉल सिरप के बारे में थी। अगर मेरी ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल आशिक मेडिसिन इन्फो को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़।